अस्सलाम वालेकुम अब्बू, मुझे ना थोड़े से पैसे चाहिए। बेटा तुमने कल तो मेरे से पैसे लिए थे। गो। अब्बू जरा मुझसे ना पैसे गुम गए। चलो बेटा अब पैसे ले लो, अब फिर से घुमाना ना। थैंक यू अब्बू। ये यार रस्म में समझ नहीं आती, इसने मुझे कल भी पैसे लिए थे, आज भी ले रहा है। इसके वैसे पैसे जाते कहाँ हैं? मैं अभी देखता हूँ। इसकी अलमारी में देखता हूँ। है? ये क्या है? ये तो स्पिनर नहीं है। स्पिनर रहता है मेरे कुछ और भी होंगे। और होंगे। मैं ढूंढता हूँ अच्छी तरह, कहीं ना कहीं तो मिल जाएंगे। कहाँ है स्पिनर इसके? मेरे पैसों से बगैर पीछे स्पिनर लेता है। यहाँ पे ऊपर भी तो होगा। 4 स्पिनर और होंगे। कमीने के बच्चे को मैं बताता हूँ, आने जरा तू घर। कमीना कहीं एक ही होंगे। स्पिनर मेरे पैसे खर्च कर देते। एक और ऊपर से लेता है, ऊपर से तोड़ देता है। ओह शिट, इतना महंगा स्पिनर लिया है इसने। आए जरा तो बताता हूँ मैं ऐसे। गो है अभी ना गो। और इसने कहीं ना कहीं से छुपाए होंगे। इसने मेरे से छुपाए होंगे। इसने मेरे से छुपाए होंगे। इसने मेरे से छुपाए होंगे। इसने कहीं ना हाय तेरी माँ, तेरी माँ, तेरी माँ, तेरी माँ, तेरी माँ। कहीं से छुपाया होगा कहीं और, कहीं और। हाय रब्बा, खर्च कर दिया। और कहीं छुपाया होगा इसने, और कहीं छुपाया होगा, और कहीं छुपाया होगा, और कहीं छुपाया होगा इसने। तुम्हारे बच्चे ने और कहाँ छुपाया इसने, और कहाँ छुपाया है? कहाँ है? कहाँ है? कहाँ है? कहाँ है? कहाँ छुपाया इसने? कहाँ छुपाया है? मैं देखूंगा इसने कहाँ छुपाया है। इसकी जान दे दूंगा। आए जरा घर, बताता हूँ इसे। अली इधर आना। को हाँ जी पापा। बेटा ये क्या है? अब्बू ये फिजेट स्पिनर है। बेटा ये इतने ज्यादा इतने महंगे स्पिनर्स लेने के तुम्हारे पास पैसे कैसे आए? अब्बू जब आप ना नहा रहे थे ना तो आपका वॉलेट बार टेबल पर पड़ा था, मैंने ना उसमें से सारे पैसे निकाल के ना स्पिनर ले लिया। ये कितने का है? अब्बू ये 3000 का है। मेरे कुत्ते ने क्यों मार लिया? अरे पुत्र इधर आई। जी अम्मी। अब पैसे कितने आए? मम्मी वो ना मैंने ना अब्बू
के पैसे से वॉलेट लिए थे। और अम्मा दूजी गई जूती अथे रुक, तू किधर जाएगा? अथे रुक। वैसे माँ प्यो का झगड़ा वाला अच्छा हुआ। वैसे स्पिनर भी कमाल आ।